हाँ दोस्तों चलो, मैंने आवाज कुछ आ रहा है मेरे किचन में से और मैंने अभी मेरा लाइव पूरा किया और खाई का आवाज आ रहा है, मुझे पता नहीं है। और अभी देखो, अभी आपको आवाज आया नहीं, मुझे भी आ रहा है, लेकिन क्या है, और अभी मैं घर में अकेली हूँ तो मुझे बहुत डर लग रहा है। तो चलो मेरे साथ, मैं आपको बताती हूँ। और आप भी देखो कि काय का आवाज है, लेकिन चलो जल्दी चलो।